पंजाब में किसानी की हालत जो है वो बहुत नाजुक बनी हुई है नाजुक इस सेंस में नहीं है कि पैदावार नहीं हो रही पैदावार तो पहले से भी ज़्यादा हो रही है पर किसान कर्जे में जा रहा है लगातार कर्जे के कारण जो कमज़ोर किसान है वो सुइसाइड भी कर रहा है खुदकशी कर रहा है और इसलिए किसान दो डिमांड कर रहे हैं मेजर डिमांड दो पहली डिमांड ये है कि पानी बेहद खतरनाक पोजीशन पे चला गया जो अंडरग्राउंड वाटर है धरती के निचला पानी और उसको बचाना है वो बचेगा धान और गेहूं का जो फसली चक्कर है उसको बदलने पर वो बदला जाएगा जो दूसरी क्रॉप्स हैं तेईस फसलें जिनकी एम एस अनाउंस होती है उसको कानूनी गारंटी के तौर पे खरीदा जाए वो खरीदा नहीं किसान आलू लगाता है किसान ने सूरजमुखी लगाई पर मार्केट में उड़ जाती है वो चीज़ इसलिए फिर अगले साल फिर पैडी पर आ जाता है कपास की फसल थी पंजाब की बहुत अल्टरनेटिव क्रॉप थी इस बार फिर मारी गई वो किसानों ने इतना इतना किया भी तो ख़त्म हो गया वो गारंटी नहीं है ये सबसे बड़ी बात है दूसरा सवाल कर्जा है जो कर्जे की मामला है कि यदि आप कॉरपोरेट का कर्जा माफ कर सकते हो तो किसानों का कर्जा माफ क्यों नहीं कर सकते हो इतना बड़ा एक वर्ग है जो तंग है नहीं उस लेवल पे क्योंकि कर्जा क्यों है कर्जा इसलिए है कि आमदन कम हो रही है उसके बनस्बत खर्च ज़्यादा हो रहे हैं खर्च किस पे ज़्यादा हो रहे हैं आप एजुकेशन देखो शिक्षा पे किसी का फ़ीसें कितनी है यूनिवर्सिटीज की कॉलेज की स्कूलों की और बीमारियाँ लगातार लग रही हैं पंजाब के पंजाब में बढ़ रही हैं कैंसर काड़ा पीढ़ियाँ लगातार क्योंकि पानी भी प्रदूषित हो गया आबो हवा भी ख़राब हो चुकी है इस वजह से बीमारियों पे बहुत बड़ा खर्च हो रहा है एक सर्वे हुआ है पिछले दिनों में वो कहता है थर्टी सिक्स परसेंट छत्तीस परसेंट पैसा लोगों के घरों का बीमारी पे लगना लग गया है उस लेवल पे वो जो कॉस्ट बढ़ रही है और चीज़ों की पंजाब में कम से कम जब बैठ था जी नहीं थी तब पेस्टीसाइड पर पे कोई टैक्स नहीं था खाद पे कोई टैक्स नहीं था और कई चीज़ों पे इवन मशीनरी पे भी काम था आजकल जीएसटी सब पे लग गई है उसका अल्टरनेट क्या दिया है कुछ नहीं है तो लेकिन एक लेक बात की जाए अगर आप इस साल के बजट की बात करें तो इस बजट में ऐसा कुछ भी प्रावधान नहीं रखा गया पंजाब के लिए जितने भी आपने वैसे तो देश के किसान के लिए ही नहीं रखा गया तीन परसेंट बजट है किसान के हिस्से आया अड़तालीस लाख करोड़ का बजट है उसमें से किसानी के किया है एक लाख बावन हजार करोड़ केबल केबल वो तीन परसेंट के करीब पड़ता है और इतनी बड़ी पॉपुलेशन के लिए आपने इतना थोड़ा कम खर्च करोगे तो कैसे चलेगा दूसरी बात पंजाब निर्धारित है पंजाब बॉर्डर स्टेट भी है और बॉर्डर स्टेट होने के कारण वहाँ इंडस्ट्री पहले नहीं लग रही पहाड़ी राज्यों को आपने पहले कंसेशन दे रखे हैं इतना सालों से हमारी इंडस्ट्री जम्मू बद्दी इधर उधर चली गई है उसके लिए भी कोई स्पेशल पैकेज पंजाब को नहीं दिया गया पंजाब का किसान क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन चाहता है फसली विभिन्नता चाहता है उसके लिए भी कोई पैकेज नहीं है पैकेज तो कह रहे हैं कि सरकार बचाने के लिए सरकार ने बिहार को दे दिया छब्बीस हज़ार करोड़ का और आंध्रा को दे दिया पंद्रह हज़ार करोड़ का अमरावती शहर के लिए उसके लिए उस उस पर तो सरकार पर फेडरल स्ट्रक्चर में फेडरल स्ट्रक्चर में ऐसा नहीं होना चाहिए एक नज़र से देखना चाहिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को सभी राज्यों को सबको बराबर कुछ ना कुछ देना चाहिए तो आपने पानी की बात किया तो अभी अगर हम देखा जाए तो उन्नीस सौ सैतालीस के बाद अगर पंजाब में नई नहर बन रही है तो मालवा नहर जो बन रही है पंजाब के मुख्यमंत्री भी उसके उसको तो लेकर काफ़ी चर्चाएं कर रहे हैं तो उससे कितना किसानों को बेनिफिट मिलेगा उन्हें मौके बनाने की बात की है और करीब जो है दो सौ किलोमीटर के करीब ये जो नहर बननी है उससे कितना किसानों को बेनिफिट मिलेगा पानी पंजाब के लिए बेहद ज़रूरी है हम नहरी पानी का केवल ट्वेंटी सेवन परसेंट यूज़ कर रहे हैं रख बेखा बाकी सारा पानी जो हमारा है वो अंडरग्राउंड वाटर अंडरग्राउंड वाटर वैसे ही इतना नीचे चला गया है कि जे जो साइंटिस्ट हैं सेंट्रल ग्राउंड वाटर रिपोर्ट बोर्ड की जो रिपोर्ट है वो कहती है कि कुछ सालों में पंजाब बंजर हो जाएगा यदि इसी स्पीड से पानी निकालना रहा इस वजह से पंजाब के लिए नहरी पानी बेहद जरूरी है और यदि ये नहर निकल जाए ठीक तरीके से चले पानी अपने आप को मिलने लगे तो जो ये स्वागत जो कदम होगा पर पैसा कहाँ से आएगा तेईस सौ करोड़ ये गवर्नमेंट ने देखना है और डेढ़ सौ किलोमीटर का जो चलनी है वो लिफ्ट और अब उन्होंने वो डिज़ाइन चेंज कर दिया है पहले कहते थे सात सौ अठारह क्यूसक जाएगा अब 2000 के उसके 2000 के 2000 के। दो हज़ार क्यूसक वो क्या दो हज़ार क्यूसेक हमारे पास उससे सरप्लस वाटर है ये भी देखना पड़ेगा पर यदि जो जाता है तेल के लोगों को अपने आप गवर्नमेंट पानी पहुँचाती है तो ये अच्छी बात है पंजाब में बल्कि केवल ये नहीं उधर पटियाला के साइड भी चार जिलों के जो लोग थे एस वाई एल के साथ एक नहर बांटनी थी दिशमेश किनार वो उस कारण रुकी पड़ी है पर हमारे लोगों को तो पानी मिलना चाहिए ना ऐसे तो के लिए कर रहे हैं ना एस एस वाई एल तो दूसरी बात तो ही ना ये कह रहे हैं कि हम अपना हरीके से जो पाकिस्तान को पानी जाता है उस पानी को इस कन्वर्ट करेंगे नहीं वो अभी पाकिस्तान से क्या इतना जाता है कि दो हज़ार की लगातार जा रहा है कैसे आएगा चलो वो अलग बात है कैसे देना है पर टेल वाले लोगों को पानी जाए लगातार मिले ये सबसे बड़ी बात है और एक टाइम बाउंड तरीके में कहीं ये इलेक्शन स्लोगन ना बन के जे इसी दो साल में नहर बन जानी चाहिए कहीं नहीं पत्थर ना रहे फिर सबसे बड़ी बात होगी फिर बेटर चीज़ होगी